नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube चैनल पे। आज हम बात करेंगे होम्योपैथिक दवा इस्टोबाल कफ सिरप के बारे में। इस्टोबाल कफ सिरप आपके पुराने से पुराने खांसी, बलगम वाली खांसी हो, सूखी खांसी हो, किसी भी प्रकार की आपकी खांसी हो, इस्टोबाल सिरप बहुत बढ़िया रिज़ल्ट देता है। अगर आपकी खांसी ठंड के वजह से हो, हमेशा खांसी बन रहा हो, गले में जकड़न हो, सीने में जकड़न हो, बार बार बलगम आए, खिखार रहा है, स्पुटम आए, उसके लिए आप इस्टोबाल सिरप ले सकते हैं। इस्टोबाल सिरप लेने का तरीका है, सुबह दोपहर शाम एक एक ढक्कन आप गुनगुने पानी में डाल के ले सकते हैं। इस्टोबाल सिरप पुरानी से पुरानी बलगम आ रही हो, खांसी हो, सूखी खांसी हो, बलगम वाली खांसी हो, तो आप इस्टोबाल सिरप आप ले सकते हैं। इस्टोबाल सिरप लेने का तरीका है, सुबह दोपहर शाम एक एक ढक्कन गुनगुने पानी से आप इसे ले सकते हैं। पूरी तरीके से खांसी आपकी जड़ से ठीक हो जाएगी। होम्योपैथी की सबसे फ़ायदेमंद कफ सिरप, कफ सूखी हो, बलगम वाली हो, इसको ये जड़ से ठीक करता है। इसको लेने का तरीका है, सुबह दोपहर शाम एक एक ढक्कन गुनगुने गर्म पानी से आप ले सकते हैं। धन्यवाद।